साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है इस चैनल पर। साथियों, आज का दिन उत्तर प्रदेश के किसानों के लिए बहुत ही दुख भरा रहा, क्योंकि आज अंधड़ तूफान भी आया, जिससे उत्तर प्रदेश के किसानों का नुकसान हुआ। ओला की भी वृष्टि हुई, जिससे उत्तर प्रदेश के किसानों की फसलें, जिसमें गेहूं और चना की फसलें हैं, इनको नुकसान पहुंचा। साथियों, बरसात के साथ ओलावृष्टि हुई, बरसात भी हुई। हालांकि यह बरसात कुछ फसलों के लिए लाभदायक है, जिन फसलें पीछे बोई गई हैं, लेकिन अधिकांश फसलें उत्तर प्रदेश की पक चुकी हैं, जिससे यह नुकसान हुआ है। साथियों धन्यवाद। मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।